सीतापुर से समय बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें, विद्यालय में खर्राटे भर्ती महिला शिक्षिका, बच्चों के भविष्य के साथ किया जा रहा खिलवाड़। ब्लॉक हरगांव के गंज विद्यालय का है यह पूरा मामला। इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता नंद किशोर नांग जुड़ गए हैं। जानना चाहेंगे नंद किशोर नांग, क्या है पूरा मामला? जी, मैं आपको बता दूं, सीतापुर के ब्लॉक हरगांव गंज का है, जहाँ पर एक महिला टीचर अपने विद्यालय के अंदर ही बच्चे जहाँ पढ़ रहे थे वहीं पर वो घराटे लगा करके सोने लग गई। जब उसका वीडियो वायरल हुआ तब बीएसए से लोगों ने जानकारी ली तो उन्हीं का रटाया बयान आया कि जांच कर कार्रवाई की जाएगी। आखिर कहीं ना कहीं इसमें प्रशासन की भी कमी आ रही है, इस पर क्या आला अधिकारियों का क्या कहना है? जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से शिक्षा पर हर प्रकार से यूपी सरकार सचेत होकर के उस पर लाखों खर्च करती है हर महीने, लेकिन शिक्षक है कि सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं और शिक्षकों का रवैया वैसे के वैसा ही उनके भविष्य के साथ में जो बच्चे प्राथमिक स्कूलों में पढ़ते हैं उनके भविष्य के साथ हमेशा खिलवाड़ किया जाता है। शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद नंद किशोर, ये जानकारी दे रहे थे। ये बड़ी खबर सीतापुर से आ रही है इस समय, जहां पर विद्यालय परिसर में ही खर्राटे भर रही महिला शिक्षिका, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि महिला शिक्षिका का बिस्तर लगा हुआ है विद्यालय परिसर के अंदर। सीतापुर से बड़ी खबर आपका टीवी स्क्रीन पर तस्वीर है, आप देख सकते। ये पहली तस्वीर नहीं है सीतापुर जनपद की, कई बार शिक्षकों की लापरवाही का वीडियो व तस्वीरें सामने आई हैं। लेकिन वहीं पर बात करें अगर बेसिक शिक्षा अधिकारी अजय कुमार गुप्ता की, तो कहीं ना कहीं इनकी भी लापरवाही